हाँ जी, खांसी बहुत ज़्यादा आ, एलर्जी म्यूकस बहुत ज़्यादा आ, ਸਾਹ ਵੀ नहीं आंदा हैगा तो ये वाली रेमेडी जरूर ट्राई करो। ठीक है जी, चलो बनाइए। सत श्री अकाल जी सारिਆਂ ਨੂੰ। हाँ जी, ये जिहड़ी मेडिसिन आ ਇਹਦਾ कोई साइड इफेक्ट नहीं, ਇਹਨੂੰ ਬੱਚੇ भी ले सकते हैं तो बूढ़े भी ले सकते हैं, सारे ले सकते हैं। ठीक है, तो चलो बनाते हैं। जिन्हें जिन्हें मेरा चैनल सबसक्राइब नहीं किया उन्होंने सबसक्राइब कर लो ताकि इदां दी होर वीडियो तुसीं देख सको। चलो स्टार्ट करते जी। समान देख लो, जे तो तुहाडे कोल ऑरेंज बड़े हैगे आ तो 2 ले लो, जे छोटे हैं तो 4 ले लो। ठीक है, अदरक, ठीक है, तो काली मिर्चा, जे तो बच्चों देनी काली मिर्च पा लो, जे बड़े आ तो रैड पाओ क्योंकि रैड नाल जितना म्यूकस थाड़ा बलगम वगैरह जमे होया छाती ते निकल जाता है। बट जे बच्चों देनी है तो काली पा लो तो हनी। 4 चीज़ां ही यूज़ करनिया। ठीक है, हाँ जी, ऑरेंज का जूस कढ़ लिया मैं। ठीक है, तो ये अदरक का आ, 2 चम्मच अदरक आ बड़े। ठीक है, तो हाफ चम्मच हैगा काली मिर्च, 3 चम्मच पाने तुसी हनी दे, किसी ब्रांड का ले सकते हैं। मिक्स करन लगी है। मिर्च जो तुसी बच्चे नूं दे रहे हैं घट पानी है तो घट पा सकते हैं। हनी भी पा लिया तो इनू मिक्स कर लेना चंगी तरह। तो तीनों टाइम 2-2 चम्मच लो, बच्चों तो उन्होंने 2 तो घट भी दे सकते हैं। तो यह कोई नुकसान भी नहीं जे 2 भी दे दूँगे तो थानू पहली बारी लाए तो फर्क लगना शुरू हो जाऊगा। ट्राई करके देखियो, बहुत ही वधिया मेडिसिन है ये, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं। तो फिर कमेंट करके जरूर दस्सियो किदां दी लगी।